Hello and welcome again in the Abhimanyu IAS. My name is Pravesh Vats and I welcome you all in the issue and analysis series on YouTube of Indian Polity and Governance, where we deal important topics for the point of view of UPSC prelims and mains. So today I've come on a topic which is center versus state on IAS and IPS officers posting. This is a very debatable issue and very important issue for our syllabus, especially for the UPSC. And before we begin, I want to share a brief information with the people that we are in the Abhimanyu IAS targeting the IAS civil service exam for the year 2023 and 24. And this is be a 1 year course which will be available in online as well as in offline mode, and where the prelims as well as the main integrated coaching would be given. So those students who wants to take or those who wants to join, they may contact this number, and the link is also available in the description box. So now let's move on our topic, which is center versus state row over the IAS officers, IPS officers posting. So first of all, what are these IAS and IPS? So they are all India services, right? IAS, IPS, they are the services which were created after independence, right? And Indian Forest Service was made in the year 1966 under Article 312. So Article 312 of the Constitution deals with these all India services, IAS, IPS and IFS, right? What is the purpose? To create a pool of administrators and law enforcers common to the union and states. Means they are the part of bureaucracy whose primary task is to implement the decisions of the executive government, of the legislatures, and to ensure that law is enforced in the society. Second, the idea behind having this common pool of officers, all are governed by the All India Service Act 1951. ये जितने भी IAS officers हैं, IPS officers हैं, IFS officers हैं, ये सारे आते हैं in All India Services Act 1951 के अंदर. So this act deals these services, and the main aim is that they strengthen the unitary character of the Indian Federation, right? हमारा जो इंडियन स्ट्रक्चर है, इंडियन फेडरलिज्म, जहाँ पर दो तरीके की गवर्नमेंट काम करती है, एक तो सेंटर और एक स्टेट्स, दोनों में एक लाइसेंस, दोनों में एक हारमनी बनाने के लिए इन ऑल इंडिया सर्विसेज का क्रिएशन हुआ था, और अभी तक इनकी रिलायबिलिटी है, क्योंकि ये हमारे फेडरेशन में एक यूनियन बनाकर चलती हैं, एक यूनिटरी करेक्टर ला कर चलती हैं, राइट. देन स्टेट कैडर नॉट टू हैव मोर देन 1/3 ऑफ ऑफिसर्स ओरिजिनली फ्रॉम दैट स्टेट, विच मीन्स कि स्टेट गवर्नमेंट्स के पास जो ऑफिसर्स होंगे द पार्ट ऑफ ब्यूरोक्रेसी, उनमें सिर्फ 1/3 ऑफिसर्स होंगे जो उस स्टेट के ही होंगे, राइट. और बाकी सर्विसेज विल बी कमिंग फ्रॉम द ऑल इंडिया सर्विसेज टू एंश्योर दैट पीपल हैव फ्यूअर कनेक्शंस, वेस्टेड इंटरेस्ट एंड रीजनल एफिलिएशंस वाइल एग्जीक्यूटिंग द एडमिन ड्यूटीज. जनरली ऐसा माना जाता है कि जो लोग जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं, दे प्रेफर द पीपल ऑफ दो स्टेट्स ओनली. बट इन इंडिया वी आर नॉट ओनली हैविंग, एक तरीके के लोग नहीं रहते हमारे स्टेट्स में, अलग अलग स्टेट से भी आते हैं, माइग्रेशन होता है, राइट, बिकॉज ऑफ डिफरेंट जियोपॉलिटिकल रीजंस. सो आवर कॉन्स्टिट्यूशन सेज दैट ओनली 1/3 स्टेट ऑफिसर्स शुड बी इन द स्टेट एंड ऑल अदर ऑफिसर्स शुड बिलोंग्स टू द ऑल इंडिया सर्विसेज, ताकि किसी के साथ भी कोई वेस्टेड इंटरेस्ट वाला इशू क्रिएट ना हो, और रीजनल एफिलिएशंस को ज़्यादा इम्पोर्टेंस ना दी जाए, नेशनल इशूज, नेशनल यूनिटी को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाए. सो दैट वॉज द मेन एम ऑफ दिस रीजन, टू एग्जीक्यूट द एडमिनिस्ट्रेशन ड्यूटीज, बिकॉज इंडिया हैज़ टू फंडामेंटली फंक्शन एज यूनियन ऑफ स्टेट्स, राइट, विच मीन्स दैट इंडिया इज नॉट अ फेडरेशन, इंडिया इज अ यूनियन ऑफ स्टेट्स, राइट. सेंट्रल गवर्नमेंट हैज़ टू मेंटेन द यूनिटी, इंटेग्रिटी एंड प्लूरैलिटी इन द कंट्री, राइट. सो इसी वजह से ऑल इंडिया सर्विसेज जो है वो बनाई गई थी, ताकि जो यूनियन का एक टास्क है, यूनिटी एंड इंटेग्रिटी बनाकर रखना इंडिया में, वो ग्राउंड लेवल पे हमारे ऑल इंडिया सर्विसेज जो ऑफिशियल्स हैं वो उसको इम्प्लीमेंट करें. सेकंड, बोन ऑफ कंटेंशन इज द सेंट्रल डेप्यूटेशन इन द स्टेट कैडर. नाउ द प्रॉब्लम इज दिस ओनली, राइट, बिकॉज इन इंडिया All India Services personnel और the officials जो कि IAS, IPS, IFS होते हैं, उनको appoint तो central government करती है, लेकिन उनको central government को दे देती है काम करने के लिए, and central government is not having its own cadre. The officers are given to the states
एंड स्टेट्स आर हैविंग देयर कैडर्स. सेंटर का कोई कैडर ही नहीं होता है, राइट. सो व्हाट सेंटर डज, सेंटर समय समय पर इन ऑफिसर्स को स्टेट से मंगवाती है कि हमारे यहाँ सेंटर में आप काम करिए और आप काम करने के बाद वापस अपने स्टेट कैडर में चले जाइए. बट द बोन ऑफ कंटेंशन इज सेंट्रल डेप्यूटेशन इन द स्टेट्स कैडर. अब सिचुएशन इज दिस दैट आइदर द ऑफिसर्स आर नॉट रेडी टू कम टू द सेंटर फॉर द डेप्यूटेशन वर्क और इवन द स्टेट गवर्नमेंट इज नॉट विलिंग टू प्रोवाइड इनफ ऑफिसर्स टू द सेंटर फॉर द डेप्यूटेशन वर्क. सो नाउ व्हाट इज सेंट्रल डेप्यूटेशन, हाउ डज इट वर्क. सो एवरी ईयर द सेंटर चूजेज ऑफिसर्स फ्रॉम एन ऑफर लिस्ट ऑफ IAS IPS ऑफिसर्स फ्रॉम स्टेट कैडर हु आर विलिंग टू गो ऑन सेंट्रल डेप्यूटेशन एंड वंस पोस्टेड दीज ऑफिसर्स विल वर्क फॉर द सेंट्रल मिनिस्ट्रीज. इसका सिंपल सा मतलब यही है कि हर साल जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो एक लिस्ट तैयार करती है कि वी वॉन्ट सम ऑफिसर्स टू वर्क इन द सेंट्रल डेप्यूटेशन और स्टेट्स को कहती है जो भी आप ऑफिसर्स भेजना चाहते हैं सेंटर को और जो विलिंग है आना भी चाहते हैं आप उनके हमें एक लिस्ट तैयार करके दीजिए एंड वी विल यू नो यूटिलाइज दोज ऑफिसर्स एंड देयर एक्सपर्टीज इन द सेंट्रल मिनिस्ट्रीज. देन अंडर द एग्जिस्टिंग लॉ द यूनियन गवर्नमेंट कैन ट्रांसफर ऑफिसर्स टू इट्स सर्विसेज ओनली विद द स्टेट गवर्नमेंट अप्रूवल, राइट. सो द यूनियन ट्रांसफर ऑफिसर्स ओनली विद द स्टेट गवर्नमेंट अप्रूवल. स्टेट गवर्नमेंट की वो परमिशन लेते हैं, राइट, एट द टाइम ऑफ अप्रूवल. एंड रूल 6 क्लोज 1 ऑफ द IAS कैडर रूल्स 1954 डील्स विद ऑल दीज थिंग्स, राइट. द फर्स्ट पॉइंट, सेकेंड पॉइंट एंड थर्ड पॉइंट, एवरी पॉइंट इज कमिंग फ्रॉम दिस रूल 6 क्लोज 1 ऑफ द IAS कैडर रूल्स. ये रूल 6 क्लोज 1 एक चीज और कहता है कि इन केस देर इज अ डिसएग्रीमेंट द सेंटर विल डिसाइड द मैटर एंड द स्टेट गवर्नमेंट हैज टू अबाइड बाय, व्हिच सिंपली मींस दैट सेंटर गवर्नमेंट इज अगेन हैविंग समवट अपर हैंड इन डिसाइडिंग द सेंट्रल डेप्यूटेशन. स्टेट गवर्नमेंट मना नहीं कर सकती है, राइट. सेंट्रल गवर्नमेंट इफ सेइंग दैट नो वी वॉन्ट दीज ऑफिसर्स टू बी रिक्रूटेड हेयर फॉर अ यू नो टेम्पररी पर्पज, सो स्टेट गवर्नमेंट्स हैव टू अबाइड बाय द डिसीजन ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट. सो दिस इज हाउ द सेंट्रल डेप्यूटेशन वर्क्स. एंड नाउ लेट्स move on the next slide, which says what lies the problem, what is the problem, where lies the problem, right. So these are some issues which we have to deal. First, as of January 2021, this is the data, that less than 460 out of 5200 IAS officers in the country were on central deputation, right. Center has for long been saying that number is highly inadequate and states must facilitate a large number of transfers. The central government is not having enough IAS and IPS officers and they are time and again requesting from the state governments that you please provide us enough officers for a facilitative work in the central ministries. Then 2021 mein just 10% mid-level IAS officers were posted with the union government against 19% in 2014, yani 2014 mein aur 2021 में देर इज अ लार्ज डिफरेंस. वाई ऑन द अदर हैंड द टोटल नंबर ऑफ ऑफिसर्स एट दिस लेवल हैज राइजन 80% फ्रॉम 621 इन 2014 टू 1113 2021. इस डाटा का सिंपल सा मतलब यही है कि 2014 में हमारे यहाँ IAS ऑफिसर्स की जो स्ट्रेंथ थी वो कम थी, बट देर वर मोर ऑफिसर्स टू वर्क इन द सेंट्रल मिनिस्ट्रीज. बट अब क्या हो रहा है कि जब हमारे पास स्ट्रेंथ जो है ऑफिसर्स की वो बढ़ गई है अराउंड 80%, तब भी वी आर नॉट हैविंग इनफ IAS एंड द IPS ऑफिसर्स इन द सेंट्रल गवर्नमेंट. सो हेयर लाइज द बोन ऑफ कंटेंशन, हेयर लाइज द प्रॉब्लम, राइट. एंड वेरियस स्टेट एंड जॉइंट कैडर्स आर नॉट स्पॉन्सरिंग एडिक्वेट नंबर ऑफ ऑफिसर्स फॉर द सेंट्रल डेप्यूटेशन एज पार्ट ऑफ सेंट्रल डेप्यूटेशन रिजर्वेशन स्कीम अंडर विच सेंट्रल गवर्नमेंट डिमांड करती है स्टेट से कि आप हमें IAS IPS ऑफिसर्स दो हमारे काम को अच्छे से करने के लिए, राइट. These are two incidences. Tamil Nadu 2014, where an IPS officer Archana Ramasundaram was deputed to the CBI, which is a central law enforcement and government agency, right, in 2014. But the Tamil Nadu government, ye wahi government hai jahan par is IPS officers ka state cadre tha Tamil Nadu. So Tamil Nadu government refused to release her and suspended when she defied the state order. इससे हमें ये पता लगता है कि वेन दी IAS एंड दी IPS ऑफिसर्स जो चाहते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट में आना, बट बिकॉज ऑफ सम रीजंस स्टेट नहीं चाहती उनको भेजना, एंड इफ दे गो
एंड इफ दे गो एंड ट्राई टू यू नो जॉइन द सेंट्रल डेप्यूटेशन एंड द सेंट्रल मिनिस्ट्रीज सो स्टेट गवर्नमेंट्स ऑल्सो यूज दीज मैथड्स लाइक सस्पेंशन एंड ऑल राइट. सेकेंड इंसिडेंस इज वेस्ट बंगाल चीफ सेक्रेटरी बंदोपाध्याय अलपन बंदोपाध्याय एंड कमिश्नर ऑफ पुलिस रो बिटवीन द सेंटर एंड स्टेट बिकॉज द चीफ सेक्रेटरी अलपन बंदोपाध्याय वॉज नॉट अवेलेबल यू नो टू अ सेंट्रल गवर्नमेंट कन्वेंशन where the prime minister was also present and because of that a code of conduct was not meted by this IAS officer so the central government demanded that you should come back and you should report to Delhi but he was not allowed by the you know state government because of his affiliation with the state government un IAS officers ko ye alapan bandopadhyay ji inko center report nahi karne diya gaya and you know and the commissioner of police was also having some political affiliations with the chief minister of West Bengal jiske baad unko bola gaya tha ki aap Delhi report kare lekin wo bhi nahi hua right so ye do tarike se problem aa rahi hai one jahan par state government nahi cha rahi hai in IAS IPS officers ko central government ke paas bhejna aur dusra IAS IPS officers khud nahi cha rahe hain central ministries mein kaam karna uske kya karan hai we'll look then What the government of India have taken step, right? भारत सरकार ने इसके लिए क्या किया अभी तक सो वी हैव द DOPT विच इज द डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल एंड ट्रेनिंग अंडर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन्होंने प्रपोज किया टू इंसर्ट एन एडिशनल कंडीशन इन रूल 6(1) राइट कि हमारा जो रूल है हमारा जो प्रावधान है क्लोज 6(1) का उसमें हम चेंज कर देते हैं राइट सो दे सेड दैट Each state government shall make available for deputation to central government such numbers of eligible officers of various level to the extent of central deputation reserve under 4(1), right? So, अब इन्होंने कह दिया है कि आपको ये mandatory हो गया है कि आपको कुछ ऐसे officers हैं या एक minimum amount of strength होगी उन IAS और IPS officers की जो आपको mandatory तौर पर central government को deputation के लिए भेजने ही पड़ेंगे राइट अंडर दिस क्लोज सेकेंड अगर कोई भी डिसएग्रीमेंट होता है ऑफ सेंटर एंड द स्टेट गवर्नमेंट देन शैल गिव इफेक्ट टू द डिसीजन ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट विद इन अ स्पेसिफाइड टाइम अब इसका मतलब ये है कि पहले ये होता था कि अगर सेंटर गवर्नमेंट को स्टेट गवर्नमेंट ऑफिसर्स देने से मना कर रही है या फिर सेंटर कह रही है आप दो सो कोई टाइम पीरियड वॉज नॉट प्रेस्क्राइब्ड वो कब देंगे कब नहीं देंगे इट वॉज नॉट डिसाइडेड बट नाउ इट इज अ मैंडेटरी थिंग दैट विद इन अ रेस्पेक्टिव एंड द प्रेस्क्राइब्ड टाइम द स्टेट गवर्नमेंट हैव टू गिव दीज ऑफिसर्स लिस्ट टू द सेंट्रल गवर्नमेंट फर्स्ट एंड सेंट्रल गवर्नमेंट का जो डिसीजन है स्टेट गवर्नमेंट्स हैव टू अबाइड बाय दैट वो मना नहीं कर सकती कि हम नहीं भेजेंगे राइट देन व्हाट इज द से ऑफ ऑफिसर्स ऑफिसर्स का क्या कहना है ऑफिसर्स क्या चाहते हैं राइट So under the rules, the concerned officer must be willing to transferred, right? No cadre officers shall be deputed to any organization body of the type referred in item except with his consent. इस कानून इस प्रावधान का सिंपल से यही मतलब है कि ऐसा माना जाता है और ऐसा है कि without consent of the concerned officer, the central government should not call him to Delhi, right? अगर कोई IAS या IPS ऑफिसर चाहता है कि मुझे सेंट्रल गवर्नमेंट में काम नहीं करना है सो सेंट्रल गवर्नमेंट एज पर दिस लॉ कैन नॉट कंपेल दैट ऑफिसर्स टू कम एंड टू वर्क इन द सेंट्रल मिनिस्ट्रीज राइट सो कंसेंट इज इम्पोर्टेंट एंड कंसेंट इज आल्सो कंसीडर्ड एज एन इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट अंडर दिस रूल देन द एग्जिस्टिंग रूल डू नॉट स्पेसिफाई द कोर्स ऑफ एक्शन इफ एन ऑफिसर डज नॉट कंप्लाई विद द सेंट्रल डेप्यूटेशन ऑर्डर इसका सिंपल से यही मतलब है कि अगर कोई ऑफिसर मना कर देता है तो ऐसा भी कोई नियम नहीं है कि सेंट्रल गवर्नमेंट उसके साथ क्या करेगी राइट व्हाट द एक्शन द सेंट्रल गवर्नमेंट वुड टेक सो जो भी एक्शन अभी लिए जाते हैं वो बेसिकली एज पर द डिस्क्रिशन ऑफ द गवर्नमेंट देर इज नो रूल प्रेस्क्राइब फॉर दैट राइट और इफ द स्टेट गवर्नमेंट रिफ्यूजेज टू रिलीव हिम अगर स्टेट गवर्नमेंट भी मना कर देती है तो अब तक यही था कि भाई कोई पता ही नहीं है कि क्या एक्शन लिया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा राइट वॉट ऑल्सो वर्क्स In the officer's favor is that union government cannot take action against only IAS, IPS serving in state cadre, right? जो भी IAS, IPS officers state cadre में काम कर रहे हैं the central government उनको एकदम से action नहीं दे सकती है though it is written in the constitution that the termination power lies with the union government
ऑफ द आईएएस ऑफ द ऑल इंडिया सर्विसेज, लेकिन व्हेन दे आर सर्विंग इन द स्टेट कैडर, सो सेंट्रल गवर्नमेंट डू नॉट टेक एक्शंस अगेंस्ट दीज आईएएस और द आईपीएस ऑफिसर्स, राइट? देन apprehensions by the state, जो अभी ये नया rule लाए हैं, the union government introduced this clause 6, clause 4, as per अगर state है उसको भेजना ही पड़ेगा, and second उनको एक time limit में भेजना पड़ेगा इन IAS IPS officers को, right? So these rules or these change in the, you know, in the rule 6 is apprehended by the states. यानी states, कुछ states ऐसे जिनको परेशानी है कि नहीं this is problematic and this is not as per our demand. So, उनका क्या कहना है? So, Tamil Nadu, West Bengal and you know Kerala, these are having apprehensions. एक reason ये भी हो सकता है because of different political parties and different political interest, these apprehensions are. But let's see what they say. West Bengal saying that uncertainty of posting will hamper the IAS officers work, right? Under the state government. इसका मतलब यही है कि center कब उनको बुला ले अपने पास सेंट्रल मिनिस्ट्री में अंडर द डेप्यूटेशन रूल, इट इज़ वेरी अनसर्टेन, कोई पता ही नहीं है, राइट? सो दिस विल हैम्पर द आईएएस ऑफिसर्स और द आईपीएस ऑफिसर्स वर्क अंडर द स्टेट गवर्नमेंट, दे विल नॉट परफॉर्म वेल, दे विल से दैट हमारा तो कुछ पता ही नहीं है कब हमें आई वहाँ पे दिल्ली बुला लें, राइट? सो वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट्स पर्सपेक्टिव इज दैट इट हैम्पर्स द वर्क ऑफ दीज ब्यूरोक्रेट्स. Second, they say that it is against the spirit of cooperative federalism, right? Cooperative federalism का मतलब ये है कि center और state दोनों आपस में harmony के साथ काम करें for the national interest. But the government of West Bengal is saying that this rule and the amendment in this rule is against the spirit of cooperative federalism because you are snatching the power from the state government in the name of central deputation, right? Now, what are the factors that account for the reluctance? यानी कुछ तो स्टेट्स के अप्रीहेंशन है एंड देर आर सम अप्रीहेंशंस बाय दी ऑफिसर्स आल्सो. आईएएस आईपीएस ऑफिसर्स खुद भी नहीं चाहते हैं कहीं तो सेंट्रल मिनिस्ट्रीज में काम करना. सो व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दैट? फर्स्ट, लॉन्ग आवर्स ऑफ वर्किंग इन द सेंट्रल मिनिस्ट्रीज बिकॉज द यूनियन गवर्नमेंट इज हैविंग मेजर पावर, मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटीज, मेजर फंक्शंस. सो इट इज नॉर्मल दैट द वर्क पीरियड इज वेरी लेंथी, राइट? 24/7 वर्क हैपन्स इन द सेंट्रल गवर्नमेंट मिनिस्ट्रीज because of big horizon of the responsibilities. Second, extra caution, need of for extremely clinical care in the preparation and submission of reports, going to the hierarchy, sometimes reaching to the level of prime minister himself. Because when you are working in the central ministry, so nearby central ministries you have the prime minister office also, right? So there is a direct supervision by the prime minister office over the whole, you know, ministries and the portfolios. So hota ye ki kabhi bhi koi report manga li ja sakti aapse as an IPS or as an IAS officer, right? Ek aap hierarchy ke andar kaam karte ho, because in the states there is no that much controlled hierarchy, but in the central government there is a, you know, systematized hierarchy. You have to perform everything in a perfect, in a very standardized manner, right? So वहाँ पर hierarchy है दिल्ली में, और इसीलिए दिल्ली के ministries में IAS IPS officers आना नहीं चाहते, right? Fewer comforts and the power showcasing than what is available in a state environment. What is usually seen that the officers who are serving in the state governments, they showcase power. Power का प्रदर्शन होता है state governments में, but at the level of central ministry, central deputation, there is no showcasing of power, right? There is no beacon, there is no bodyguards, everything is happening like a normal being just for the national interest, right? But some IAS and the IPS officers who really like showcasing of power, they do not want to come to Delhi because showcasing in Delhi is done by the prime minister, the president, the vice president, who are the head of the power, right? And here the bureaucracy have to work as per the bureaucrats, not as per the ruler mindset. Then the need to operate sometimes far away from one's native state. कुछ लोग जो IAS IPS हैं उनके ये भी apprehensions हैं कि हम अपनी family से दूर हो जाते हैं, हम अपने state से दूर हो जाते हैं, हम अपने cultural traditional rights से दूर हो जाते हैं, हम अपनी language से दूर हो जाते हैं, we are better in dealing the grassroots level rather than the national problems, right? Some IPS and IAS officers say कि we are much concerned about the grassroots and we are having much expertise about the grassroots things which are in the state,
वो कहते हैं कि छोटे छोटे मुद्दों पे हमें काम करना पसंद होता है जो स्टेट डोमेन में है, रादर देन द बिग इशूज़ ऑफ द नेशनल इंटरेस्ट इशूज़ जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है. वी आर नॉट हैविंग दैट मच एक्सपर्टीज इन दैट, बट दे शुड अंडरस्टैंड दैट ब्यूरोक्रेसी इज अ जनरलाइज सिस्टम, राइट. ब्यूरोक्रेसी में वही अफसर होते हैं जो जनरल माइंडसेट से काम करते हैं, दे आर नॉट परफेक्शनिस्ट, राइट. सो दे शुड अंडरस्टैंड दिस. देन दिस मच वॉज अ प्रॉब्लम. आई हैव मेंशनड द एप्रीहेंशन बाय द स्टेट, बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, बाय द आई एस आई पी एस ऑफिसर्स. वट आर द रूल्स एंड द कन्वेंशन अंडर विच द आई एस एंड द आई पी एस ऑफिसर्स वर्क. सो वट इज अ वे फॉरवर्ड नाउ, वट इज अ कंक्लूजन, हाउ वी हैव टू टैकल दिस प्रॉब्लम. सो बोथ द सेंटर एंड द स्टेट गवर्नमेंट्स शुड सिट टुगेदर, दोनों को एक साथ आना चाहिए, राइट, टू रिजॉल्व दीज वेरियस एप्रीहेंशंस. स्टेट्स गवर्नमेंट की भी एप्रीहेंशंस, आई एस आई पी एस ऑफिसर्स की भी एप्रीहेंशन, और सेंटर के भी जो इशूज हैं, सब पर एक बात हो, एक चर्चा हो, ताकि सेंटर स्टेट रिलेशंस में जो एडमिनिस्ट्रेटिव एस्पेक्ट है वो एक अच्छे से फंक्शन से काम कर सके, राइट. एंड शुड टेक द बेनिफिट्स ऑफ द एक्सपर्टीज ऑफ ऑल इंडिया ऑफिसर्स, राइट. द ऑल इंडिया ऑफिसर्स, ये आई एस आई पी एस जो हमारे होते हैं, दे आर एक्सपर्ट इन देयर फील्ड्स एंड देयर फील्ड इज एडमिनिस्ट्रेशन, राइट. सो द सेंट्रल एंड द स्टेट गवर्नमेंट शुड use their expertise of administration for the national interest and with proper consideration of their dignity and prestige, right. kuch IAS IPS officers jinke apprehensions ye hai ki hum aapko showcasing nahi kar sakte power, hamari prestige mein kuch problem hai, hamari dignity mein kuch problem hai. So that both the governments, whether it is a center or it is a state, should convene a proper meeting with, you know, with this mindset that how we have to tackle this issue, and the responsibility of both the governments in the cooperative federalism is not to fight, is to provide governance, because politics is nothing. Politics is about public interest rather than political and personal interest. So with this dialogue, I'm completing my video of issue analysis today, and in the next video we'll meet with a different topic on a different day. Thank you so much.